by which we can measure the amount of pollutant in the river. First is by the use of pH paper. By the technique of pH, we can measure the pH of water. If it is normal water, the pH is around 7, and if it is acidic water, the pH will move from 7 towards the lower side. Okay, means toward the acidic side, towards 1. Okay, so if the pH is from 1 to 6, the water is considered as acidic. But if the pH is from 7 to 14, then it is considered as a basic water. Okay, so one method to see whether the river water is polluted is the measurement by the use of pH. Okay, the second method is that we can take the sample of water and we can see the microbes and the pollutant in it. Okay, so there are many tests. For example, in class 11th also you have done tests for searching of many chemicals in water or in any substance. For example, if it has chlorine, if it has bromine, so many chemicals can be tested, and there are different methods by which we can test the chemicals which are present in the water. Okay, so this is the second method. Now, if the water is polluted, then the polluted water can also be measured by the amount of oxygen which is dissolved in water. Okay, and it has been seen that if the water is polluted, it will definitely have more amount of pollutant in it. Okay, more amount of pollutant. Pollutants are the substances which mix in the natural resources, for example, air and water, and which degrades its quality. Since we are reading here the pollution of river, okay, therefore here the pollutants are different kinds, and we have already gone through the different kinds of pollutant which act as a pollutant for polluting river. Okay, so when the concentration of pollutant is high, then what will happen? To consume that pollutant, the amount of aquatic organisms and aquatic plants will increase in the water. And there is a phenomenon for that. The increased concentration of pollutants in water increases the amount of aquatic plants and animals in the water. Can you name the phenomenon? Okay, yes, I am seeing the comment box. Agar aapko फिनोमिनन का नाम पता है तो फिनोमिनन का नाम जो है वो उसको टाइप करो कि क्या होता है उस फिनोमिनन का नाम. ओके, नाउ आई विल सी इट आफ्टरवर्ड्स. ओके, सो व्हेन द पोल्यूटेंट इज हाई, देन व्हाट विल हैपन? देन सिंस द अमाउंट ऑफ प्लांट्स हैव इंक्रीज, एनिमल्स हैव इंक्रीज, सो दे विल स्टार्ट कंज्यूमिंग ऑक्सीजन. Okay, because they have to use oxygen for variety of purposes. It can be breathing, it can be for breaking of different substances. So oxygen will be utilized by the aquatic organisms in a higher rate. Okay, and because it is used in a higher rate, therefore the amount of dissolved oxygen, you all know that water has dissolved oxygen in it. Okay, so the amount of dissolved oxygen will become very less. Okay, so you have to remember, whenever the pollutant is high, then the amount of dissolved oxygen becomes less. ठीक है, जो dissolved oxygen होती है वो क्या हो जाती है पानी में? Less. क्यों? Because the number of aquatic organisms have increased. उसमें जो plants थे aquatic organisms, जो उसमें animals थे, वो सब क्या हो गए? वो सब बढ़ गए हैं. ठीक है, तो जब वो बढ़ गए तो ज्यादा ऑक्सीजन कंज्यूम करेंगे. तो यहाँ पे हुआ कि जो डिजोल्व ऑक्सीजन है वो क्या हो गई? वो कम हो जाती है. ठीक है, ओके. नाउ व्हेन द डिजोल्व ऑक्सीजन बिकम्स लेस बट द नंबर और द कंसंट्रेशन ऑफ एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म इज हाई, उसमें जो नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स है वो तो बहुत ज्यादा हाई है ना, तो उसमें उस समय क्या होगा कि वो ऑक्सीजन के ज्यादा डिमांड करेंगे. ऑक्सीजन पानी में कम है, ठीक है, क्योंकि जितनी भी थी वो यूटिलाइज कर ली एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म में ने, तो अभी जो ऑक्सीजन है वो कितनी है? वो कम है. ठीक है, सो व्हेन द ऑक्सीजन इज लेस नाउ, बट उसकी जो डिमांड है वो तो उतनी रहेगी ना, बिकॉज मेनी ऑर्गेनिजम्स आर देयर व्हिच आर डिपेंडेंट ऑन ऑक्सीजन, सो दे विल डिमांड फॉर हाई ऑक्सीजन, वो ज्यादा ऑक्सीजन के लिए डिमांड करेंगे. ओके, एंड दिस इज नोन एज बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड. ओके, सो इसे क्या कहते हैं? It is known as biological oxygen demand. Okay, and it is very important. So, आपको ये relation पता होना चाहिए कि when the BOD is high and when the BOD is less. ठीक है, BOD high कब है और BOD less कब है? ठीक है, so
एज द पॉल्यूटेंट इंक्रीजेस द अमाउंट ऑफ डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन बिकम्स लेस एंड बीओडी बिकम्स हाई। ठीक है, ये हो गया। नाउ व्हेन वी हैव ट्रीटेड द सीवेज और वी हैव ट्रीटेड वाटर, जब हमने वाटर को ट्रीट कर दिया या सीवेज को ट्रीट कर दिया, तो ट्रीट करने के बाद क्या हुआ, ट्रीट करने के बाद आपका जो इसमें पॉल्यूटेंट है वो कितना हुआ, पॉल्यूट द अमाउंट ऑफ पॉल्यूटेंट बिकम्स लेस, क्योंकि हमने क्या करा है, वाटर को ट्रीट कर दिया है। सो दिस इज आफ्टर वाटर ट्रीटमेंट, ओके, और द अदर सैंपल ऑफ वाटर व्हिच हैज लेस अमाउंट ऑफ पॉल्यूटेंट, ओके। सो व्हेन द पॉल्यूटेंट बिकम्स लेस, व्हेन द अमाउंट ऑफ पॉल्यूटेंट बिकम्स लेस, देन व्हाट विल हैपन, द डिसॉल्व ऑक्सीजन विल बिकम हाई, उसमें जो अमाउंट ऑफ डिसॉल्व ऑक्सीजन है वो क्या हो जाएगी, हाई। कैसे, बिकॉज दिस पॉल्यूटेंट, व्हेन द अमाउंट ऑफ पॉल्यूटेंट बिकम्स लेस, देन व्हाट विल हैपन, the aquatic organism will not get any nutrient, जो उसमें pollutant less हो गए तो aquatic organisms को कोई nutrient नहीं मिलेगा, amount of जो aquatic organisms हैं वो कम हो जाएंगे, जब aquatic organisms कम हो जाएंगे तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा कि जो उसमें dissolved oxygen है वो आपका धीरे धीरे बढ़ने लग जाएगा। ठीक है, ओके, क्योंकि एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स कम हो गए तो ऑक्सीजन को भी कम कंज्यूम करेंगे, और ऑलरेडी एनवायरनमेंट से ऑक्सीजन पानी में डिसॉल्व हो रही है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, इसके मतलब ये कि लेस पॉल्यूटेंट विल लीड टू इंक्रीज इन द अमाउंट ऑफ डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन एंड देयरफॉर द बीओडी विल बिकम लो, जो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है वो क्या हो जाएगी, वो लो हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से ये रिलेशन आप बहुत इंपॉर्टेंट है और ये रिलेशन आपको याद रखनी है, ओके। और एक और बात मैं बोलूंगी कि ये भी जो है ये आपकी आपको वीडियोस अवेलेबल नहीं है, इसीलिए आप वॉट एवर यू फाइंड ऑन द, इसलिए मैं क्लास स्टार्ट होने के पहले मैं बहुत कुछ लिख देती हूँ बोर्ड पे, ताकि कम से कम इतना तो आप अपनी कॉपी में लिख लो। ठीक है, तो जो की पॉइंट्स हैं वो मैं कोशिश करती हूँ, अगर मैं इसको साथ साथ लिखने लगूंगी तो उतना नहीं लिख पाऊंगी और वो फिर राइटिंग भी बहुत खराब हो जाती है जल्दी में, ओके। सो बेटर टू राइट ऑल दिस वॉट एवर यू फाइंड ऑन द बोर्ड ऑन योर इन योर कॉपी। ठीक है, वन मोर थिंग अबाउट द प्रैक्टिकल्स, प्रैक्टिकल्स के बारे में एक बताना था कि मैंने कुछ तीन लिंक्स और दिए हैं तीन प्रैक्टिकल्स की, तो वो भी आपको अपने इसमें लिखना है। नाउ वी आर लेफ्ट ओनली विथ 2 और 3, ओके। हमने बहुत सारे प्रैक्टिकल्स लिख लिए हैं और अब हमारे पास बहुत थोड़ा सा काम रह गया है, तो बेटर है कि आप उसको टाइम से कर लो, इसीलिए मैंने आपको एक साथ बहुत सारे दे दिए, कोई बात नहीं, धीरे धीरे आप कर दो, क्योंकि हर एक प्रैक्टिकल की डेट मैंने एक एक हफ्ते बाद की दी है, सो इट विल बी इजी फॉर यू, ओके। एंड जनवरी ऑनवर्ड्स यू हैव टू बी मेंटली प्रिपेयर फॉर योर प्रैक्टिकल एग्जाम्स। ठीक है, तो उसके पहले पहले आपको प्रैक्टिकल अपना कर लेना है और एक प्रोजेक्ट भी करना है, जो मैंने आपको पिछली बार भी बताया था, एज द सेम दैट द प्रोजेक्ट दैट यू हैव डन इन योर 11th क्लास। और पिछली बार मैंने एक और चीज आपको बताई थी, बेटर इफ यू यूज अ कंप्यूटराइज्ड प्रिंट आउट, लेकिन मैंने फिर बात करी दूसरे टीचर्स से, तो सर टीचर्स ये कह रहे थे कि बेटर कि बच्चे को लिखने दो, ओके, सो ये ज्यादा सही रहेगा। आई थॉट कि कंप्यूटराइज होता है क्योंकि बाहर से एग्जामिनर आता है, बट ऐसा नहीं है, आप उसको हाथ से भी लिख सकते हो, और अगर आप हाथ से लिखोगे वेल एंड गुड, ओके। सो आप एक प्रोजेक्ट के लिए एक अपना टॉपिक डिसाइड कर लो, ओके, एंड मेक प्रोजेक्ट, आपकी दिसंबर की छुट्टियां आएंगी तो अपना प्रोजेक्ट आप बना लो, और वो प्रोजेक्ट का जो आपका है टॉपिक है, वो टॉपिक आपके किससे रिलेटेड होना चाहिए, क्लास 12 से रिलेटेड होना चाहिए। सो मेक योर प्रैक्टिकल्स रेडी, मेक योर प्रोजेक्ट्स रेडी। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये दोनों के दोनों जब रेडी हो जाएगा तो आपके लिए इजी होगा, जनवरी में आप भागोगे नहीं ये सारा काम करने के लिए। ठीक है, ओके, सो वी हैव कवर्ड दिस बीओडी। नाउ द नेक्स्ट वन इज द प्रेजेंस ऑफ सर्टेन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स in the human body and in the animal's body. Now since most of the this biogas plant, they are dependent on the animal dung, theek hai, and animal dung since it is produced by from the body of animals, and there are many organisms which are present in the body of microorganisms or in the body of animals or in the body of human body also, and these organisms, they are variety of organism, okay, and some of the organisms which are present in the body of animals, they help in degradation of certain organic matter, and they are very useful to us. Why? Because that organisms
कैन बी यूज फॉर जनरेशन ऑफ बायोगैस, ठीक है ना. सो विल सी हाउ सेट ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स विच आर प्रेजेंट इन द बॉडी ऑफ सर्टेन एनिमल्स कैन हेल्प अस. ओके, तो इस पूरे चैप्टर में हम यही पढ़ रहे हैं ना कि हाउ द माइक्रोब्स आर हेल्पिंग अस इन द ह्यूमन वेलफेयर. ओके, सो यहाँ पे क्या है कि आप यू ऑल नो दैट प्लांट मटेरियल मेनली कंसिस्ट ऑफ अ दिस शुगर विच इज सेलुलोज. सेलुलोज इज अ कॉम्प्लेक्स शुगर, ठीक है. तो सेलुलोज जो होता है, सेल्यूलोज मेनली क्या है, इट्स अ प्लांट मटेरियल, ठीक है. एंड प्लांट मटेरियल को कौन कंज्यूम ज्यादा करता है, हर्बीवोर्स. ओके, वी ऑल्सो कंज्यूम द प्लांट मटेरियल, हर्बीवोर्स ऑल्सो कंज्यूम द प्लांट मटेरियल. नाउ द हर्बीवोर्स दैट कंज्यूम द प्लांट मटेरियल, दे नॉर्मली वेन दे कंज्यूम द प्लांट मटेरियल, इन द प्लांट मटेरियल द मेन कॉम्पोनेंट विच इज cellulose, it gets digested by a set of bacteria, by a class of bacteria which are known as methanogens, ठीक है, okay? And the organisms which are able to digest cellulose, they are known as the ruminant organisms or ruminant animals. उन सबको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं ruminant, okay? फॉर एग्जाम्पल ह्यूमिनेंट ऑर्गेनिज्म में ग्रास ईटिंग एनिमल्स आ जाएंगे, जैसे आपका गोट आ जाता है, बफेलो आ जाता है, शीप आ जाती है, काउ आ जाता है, हॉर्स आ जाता है, ठीक है. सो दे ऑल आर ह्यूमिनेंट ऑर्गेनिज्म. वाई? बिकॉज दे हैव सर्टेन बैक्टीरिया इन देयर बॉडी, इन देयर इंटेस्टाइन, विच कैन डाइजेस्ट द कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट लाइक सेल्यूलोज इन टू सिंपल सब्सटेंसेस with the help of a class of organisms, and the class of organisms is known as the methanogens. उनको क्या कहते हैं, methanogens कहते हैं, ठीक है. तो ये देखा गया कि जो ये methanogens है, ये normally grass eating animal के कौन से part में रहते हैं, rumen, ठीक है. So they are present in the rumen part of the intestine. Intestine के rumen part पे रहते हैं, और वहां पे वो क्या करते हैं, जो भी ऑर्गेनिज्म ग्रास खाता है, जो भी सेलुलोज वो लेता है, उसको डाइजेस्ट करते हैं, ठीक है. सो इट हैज बीन सीन व्हेनेवर द ह्यूमन ऑर्गेनिज्म डाइजेस्ट द सेलुलोज, देन दीज सब्सटेंसेस आर फॉर्म्ड एज अ बाय प्रोडक्ट. ओके, CH4 इज व्हाट, CH4 इज मीथेन गैस, देन CO2, CO2 कार्बन डाइऑक्साइड, sometimes H2 gas is also formed, and along with this some other substances can also form. That depends on the substances which are present in the cellulose. ठीक है, तो ये whenever you will write the equation for the digestion of cellulose, you will write these three products compulsory. Okay, ये आपको compulsorily आपको ये लिखने हैं तीनों products, methane, CO2 and H2. ठीक है, तो ये प्रोड्यूस होते हैं जब मिथेनोजेंस क्या करते हैं, दे व्हेन दे डाइजेस्ट द सेलुलोज, जब वो सेलुलोज को डाइजेस्ट करते हैं, ठीक है. ओके, एंड एग्जांपल ऑफ मिथेनोजन बैक्टीरियम, एंड एग्जांपल ऑफ मिथेनोजन बैक्टीरियम इज मिथेनोबैक्टीरियम, ठीक है. मिथेनोजेंस क्लास ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को कहेंगे, एंड मिथेनोबैक्टीरियम क्या है, मिथेनोबैक्टीरियम उसका एक बैक्टीरिया का नाम है, ठीक है. सो ये जो है, ये हेल्प करता है किसमें, डाइजेशन ऑफ सेलुलोज. नाउ दिस प्रिंसिपल ऑफ डाइजेशन ऑफ सेलुलोज बाय द मिथेनोजेंस इज यूटिलाइज्ड बाय द जॉइंट एफर्ट ऑफ IARI एंड KVIC फॉर प्रोडक्शन ऑफ बायोगैस, ठीक है. इस प्रिंसिपल को कि सेलुलोज जो है वो डाइजेस्ट कर सकते हैं कुछ पर्टिकुलर ऑर्गेनिजम्स, और क्या प्रोड्यूस करते हैं, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और H2. इस प्रिंसिपल को यूटिलाइज किया है जॉइंट एफर्ट किसके द्वारा, बाय द एक्शन ऑफ IARI एंड KVIC. सो व्हाट इज IARI? IARI इज द इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट. ओके, सो इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट और इसके जॉइंट एफर्ट में खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन, इन दोनों ने मिलके क्या करा है कि बायोगैस प्लांट को जगह जगह इंडिया में बनाया है. यहाँ पे खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन इसलिए आया है क्योंकि
मेनली जो जो विलेज ओरिएंटेड प्लेसेस होती हैं, क्योंकि वहां पे विलेज होता है तो वहां पे जो ग्रास ईटिंग एनिमल्स लाइक काउ है या बफेलो है वो बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है ना। सो वहां पे जो डंग प्रोड्यूस होता है वो बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि वो उनके इंटेस्टाइन से प्रोड्यूस हो रहा है। सो दैट डंग कैन बी यूटिलाइज्ड फॉर प्रोडक्शन ऑफ बायोगैस। ओके, तो हमें डंग की यूज करने की क्या जरूरत है? डंग की यूज करने की इसलिए जरूरत है क्योंकि ये जो मिथेनोजेंस बैक्टीरियम है ये कहाँ पे प्रेजेंट है? दे आर प्रेजेंट इन द इंटेस्टाइन, ठीक है, इन द इंटेस्टाइन ऑफ ह्यूमिनेंट ऑर्गेनिज्म। सो दे विल प्रोड्यूस डंग, वेन एवर दे विल प्रोड्यूस द एक्सक्रीटा विल ऑल्सो कंसिस्ट ऑफ द मिथेनोजन बैक्टीरियम। जो एक्सक्रीटा है एक्सक्रीटा में भी मिथेनोजन बैक्टीरियम प्रेजेंट होगा, तो जब एक्सक्रीटा में भी मिथेनोजन बैक्टीरियम प्रेजेंट होगा तो हम क्या करेंगे, उस एक्सक्रीटा को लेके, उस जंग को लेके बायोगैस प्लांट में डालेंगे और हम देखेंगे कि ये जो सेलुलोज का डाइजेशन होता है मिथेनोजन बैक्टीरियम के से उससे क्या प्रोड्यूस होता है। तो हमें ये पता है कि क्या प्रोड्यूस होता है, मीथेन प्रोड्यूस हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है, H2 प्रोड्यूस हो रही है। और मीथेन आपको पता है मीथेन इज अ हाईली कम्बस्टिबल सब्सटेंस, ठीक है ना, and can be utilized as a fuel also. Okay, so we'll see how the biogas plant works on the principle of the digestion of cellulose. ठीक है, so 1 मिनट, yes. आई थिंक नाउ दिस बोर्ड इज विजिबल टू यू, बोर्ड आपको विजिबल है ना, ठीक है, ओके। सो आई विल, यस यस मैम, ठीक है, मैंने थोड़ा सा खिसका दिया है क्योंकि वो आपको बायोगैस प्लांट नजर नहीं आ रहा था, नाउ इट इज विजिबल, ठीक है। बोर्ड पे जो भी लिखा है आपने लिख लिया, यस मैम, ठीक है, ठीक है। तो आप अपनी कॉपी मेंटेन किया करो, जो भी, ये नहीं कि आज एक कॉपी में लिख लिया कल दूसरी कॉपी में। इतनी मेहनत में क्लास स्टार्ट होने के पहले मैं 20 मिनट पहले आके सारा लिखती हूँ, इसीलिए कि आप उसको कॉपी में लिख लो, ठीक है। अगर नहीं लिखूंगी तो फिर आपके पास नोट्स नहीं आ पाते, इसलिए जानबूझ के मैं ऐसा करती हूँ, तो मेरा फिर कोई फायदा नहीं होगा अगर आप उसको कॉपी में वापस नहीं लिखते। तो बहुत सारी चीजें जो आपकी बुक में है ना वो मैं कवर कर लेती हूँ, और आपको कभी भी रेफर करना तो आप फटाफट अपने नोट्स को रेफर कर सकते हो, ठीक है ना। ओके चलो, यस, नाउ विल सी हाउ दिस बायोगैस प्लांट वर्क्स, ठीक है। बायोगैस प्लांट क्यों, कैसे वर्क करता है, इसके लिए सबसे मेन जो इनपुट हमें चाहिए वो इनपुट क्या है, इनपुट है एनिमल डंग, ठीक है। तो ये रहा आपका इनपुट, और एनिमल डंग क्यों, बिकॉज एनिमल डंग इज अ सोर्स ऑफ व्हाट, इट इज अ सोर्स ऑफ सेल्यूलोज, ठीक है। वो बहुत बड़ा सोर्स किसका है, सेल्यूलोज का है, सेल्यूलोज का है, प्लस इसमें सेल्यूलोज तो है, प्लस इसमें कौन से क्लास ऑफ बैक्टीरियम है, मिथेनोजेंस भी है इसके अलावा, इसके अलावा इसमें कुछ फंजाई की ग्रोथ भी हो जाती है, ठीक है। तो ये सारे ऑर्गेनिज्म जो हैं ये ऑलरेडी एनिमल डंग में प्रेजेंट हैं। सो अब हम क्या करते हैं कि एनिमल डंग जितना भी एक एरिया से इकट्ठा होता है, एक, और आपको पता है कि एनिमल डंग तो दिन में 3 4 बार या 5 बार जितने बार बहुत सारा प्रोड्यूस होता है, तो इन सारे को डेली, मतलब जहां पे भी बायोगैस प्लांट होता है वहां पे पूरा एक प्रॉपर एक कोऑर्डिनेशन में वर्क होता है। डेली एनिमल्स, मतलब गांव गांव जाके ट्रक्स भर के एनिमल डंग लेके आया जाता है, ओके। और एनिमल डंग जिसको हिंदी में गोबर कहते हैं, ठीक है ना, तो ये एनिमल डंग लेके आया जाता है, और ये एनिमल डंग को कहाँ पे, एक जगह एक टैंक में रखा जाता है, एंड वहां से एज द कैपेसिटी ऑफ द बायोगैस प्लांट इज और एज अ रिक्वायरमेंट है, दिस डंग इज फेड हियर इन द इनपुट चैम्बर, ठीक है। तो ये जो इनपुट चैम्बर है यहाँ पे डंग और डंग के साथ, एनिमल डंग और एनिमल डंग के साथ वाटर एड कर दिया जाता है, ठीक है। और इसमें जो मिथेनोजन बैक्टीरियम है ये ऑलरेडी यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है, तो इसको हमें ऐड करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर हम ये देखते हैं कि वहां पे मेथानोजन बैक्टीरियम कम है, तो मार्केट में, लेबोरेटरीज में कल्चर्ड एनएरोबिक बैक्टीरिया भी मिलते हैं, तो एनएरोबिक बैक्टीरिया भी इसमें हम डाल सकते हैं, और इसके अंदर भी कुछ और एनएरोबिक बैक्टीरिया भी होते हैं, ठीक है, ओके। यहाँ पे एनएरोबिक बैक्टीरिया इसलिए डालना होगा क्योंकि वंस द इनपुट मटेरियल गोज इन इन द टैंक, ओके, इट गेट्स क्लोज्ड, सो व्हेन इट इज क्लोज्ड देयर इज नो सोर्स ऑफ ऑक्सीजन,
So here, what will work? What type of organisms will work here for decomposition of the dung? Only the anaerobic organisms will work. ठीक है. So once the this input capacity is over, now ये जो इसका inlet है, यहाँ से जो ये इसका inlet है, ये open कर दिया जाता है. ठीक है. ओके. सो ये आपका जो यहाँ पे इनलेट है, ये इनलेट को यहाँ से ओपन कर दिया एंड द डंग एंड द वाटर गोज डाउन हियर. ओके. सो ये आपका जो है ये ओपन होता है यहाँ पे. ये अभी तो ऐसे टैंक बनाया हुआ है बट ये अंदर से ओपन होता है. ठीक है. सो द इनपुट मटेरियल विच कंसिस्ट ऑफ वाटर एंड डंग गोज इनसाइड, यहाँ पे चला जाता है. ठीक है. ओके. नाउ व्हेन इट गोज इनसाइड, जब ये यहाँ पे चला जाता है तो इसके बाद यहाँ पे ये जो इसका टैंक जो है, इट इज अराउंड 15 to 20 meters डीप. ठीक है ना, इतना बड़ा टैंक होता है. सॉरी मीटर्स नहीं, फीट, 15 to 20 feet डीप. ओके. एंड दिस पार्ट ऑफ द होल टैंक इज नोन एज डाइजेस्टर. इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं डाइजेस्टर. ठीक है. सो ये जो डाइजेस्टर टैंक है, यहाँ पे क्या होता है? यहाँ पे होता है एनएरोबिक डाइजेशन. ओके. एनएरोबिक डाइजेशन किसका? एनएरोबिक डाइजेशन ऑफ द एनिमल वेस्ट. ओके. और द dung which is mixed with water. Okay, so यहाँ पे आपको हमेशा याद रखना है कि यहाँ पे जो process होगा वो होगा anaerobic digestion. ठीक है. Okay, अब इसमें क्या होगा? As the process, when the dung remains here for many days, when the dung remain here for many days, then what will happen? Then the decomposition process will take place, and as a result these three substances will be formed, methane, CO2 and H2O. ठीक है. तो अब यहाँ पे मीथेन, आपको मैंने बताया कि मीथेन CH4 मतलब कि CH4 मतलब कि इसमें कार्बन है, हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन के चार एटम्स है और एक कार्बन के एटम है. और ये क्या है? ये एक हाइड्रोकार्बन है. प्लस ये हाइड्रोकार्बन ऐसा है कि विच बर्न्स कम्प्लीटली. व्हेनेवर दिस मीथेन बर्न्स, इट बर्न्स कम्प्लीटली टू प्रोड्यूस टू सब्सटेंसेस, CO2 एंड वाटर. ठीक है. एंड नो सच रेसिड्यू इज फॉर्म. सो इट इज कंसिडर्ड एज अ क्लीन गैस एंड कैन बी यूज एज अ वेरी वेरी गुड और आइडियल फ्यूल. ठीक है. इसकी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज्यादा होती है. ये कोई रेसिड्यू नहीं बनाता है और जो सब्सटेंसेस लिबरेट करता है वो क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड और H2O. H2O एवापरेट हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड, मैंने आपको पहले भी बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो तब तक आपको एक पॉल्यूटेंट नहीं बोला जाएगा जब तक उसकी परसेंटेज बहुत ज्यादा हाई नहीं होती है. ओके. कार्बन डाइऑक्साइड इज नॉट एट ऑल कंसिडर्ड एज अ पॉल्यूटेंट अंटिल इट्स परसेंटेज इज वेरी हाई. बिकॉज कार्बन डाइऑक्साइड, इफ लेस अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इज यूटिलाइज, दिस कार्बन डाइऑक्साइड कैन बी यूज बाय द प्लांट्स एज अ सोर्स फॉर फोटोसिंथेसिस. ठीक है. तो CO2 प्लांट्स यूज कर लेते हैं और जो वाटर है वो एवापरेट हो जाता है. ठीक है. ओके. और ये जो है, या मतलब ये कब होगा? ये तो बर्निंग होने पे होती है. ठीक है. हमने CH4 मीथेन गैस प्रोड्यूस हुई, उसको हमने गैस पाइप से सिलेंडर्स में भर दिया. ठीक है. और उस सिलेंडर्स को हमने, जैसे दूसरे सिलेंडर्स हम यूज करते हैं एज अ फ्यूल, हमने उसको वहां पे यूज किया. अब जब मीथेन गैस बर्न होगी तो वो CO2 और H2O प्रोड्यूस करेगी. ठीक है. ओके. तो यहाँ पे एनारोबिक डाइजेशन होगा, ये डाइजेस्टर है. अब एनारोबिक डाइजेशन पे क्या होगा कि मीथेन क्योंकि गैस है ना, तो ये धीरे धीरे जब ये बनेगी तो गैस बीइंग लाइटर देन सॉलिड इट विल कम अबव. ओके. सिमिलरली इज द केस विद CO2 एंड H2 ऑल्सो. दोनों ही गैस है, CO2 भी गैस है और H2 भी गैस है. ठीक है. तो ये जो गैसेस हैं, ये गैसेस क्या करेंगी? ये ऊपर आ जाएंगी और यहाँ पे ये जो है, ये इसमें जो ये ऊपर वाला जो स्ट्रक्चर है, ये तो पूरा इसका डाइजेस्टर है. डाइजेस्टर में गैस जो है, इसके अंदर एक फ्लोटिंग चेम्बर होता है. ठीक है. ये फ्लोटिंग चेम्बर है, तो इस फ्लोटिंग चेम्बर में सारी गैस इकट्ठा होती है और उसके बाद इस गैस को आउटलेट पाइप से बाहर निकाल लिया जाता है. ठीक है. सो द मेन कॉम्पोनेंट ऑफ बायोगैस इज CH4. इसके अलावा CO2 और H2 भी उसमें हो सकता है. और आपकी बुक में CH4, CH2 और आगे डैश डैश जैसे डाला, तो वहां पे आप
H2 लिख सकते हो, ये डिपेंड करता है कि हमने इसमें यहाँ पे जो डाइजेस्टर है यहाँ पे क्या सब्सटेंस डाला, ठीक है। एक और वर्ड आपको बुक में दिखाएगा स्लरी, स्लरी क्या है, स्लरी इज द सेम द एनिमल डंग विच इज मिक्स्ड विद वाटर, मतलब स्लरी हम कहते हैं किसी भी तरह के पेस्ट को, ठीक है। हमने मेहंदी पानी में भिगा दी तो वो भी एक पेस्ट है, वो भी स्लरी है। हमने एनिमल डंग में पानी मिला दिया तो वो भी स्लरी है। हमने चटनी बनाई तो वो भी स्लरी है। स्लरी मतलब किसी भी तरह का पेस्ट, गीला जिसमें पानी हो, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे स्लरी एनिमल डंग की है। ओके, सारी गैस यहाँ पे इकट्ठा हो गई और सब ये गैस इकट्ठा होने के बाद ये जो डोम है ना, ये अंदर का जो इनलेट वाला टैंक है, ये थोड़ा ऊपर चला जाता है गैस के प्रेशर से। यहाँ पे गैस सारी फिल हो गई तो ये प्रेशर से ऊपर चला जाता है और गैस सारी उसके अंदर चली जाती है। एंड जब गैस पूरी भर जाती है तो यहाँ से आउटलेट पाइप से इसको हम बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये हुआ, अब ये तो था आपका गैस का। ओके, दूसरा है हाउ दिस द व्हाट अबाउट द सब्सटेंस व्हिच रिमेन हियर, जो सब्सटेंस यहाँ पे रह जाएंगे उसका क्या होगा। सो फॉर दिस व्हाट विल हैपन, द इट देयर इज द आउटलेट, ओके, देयर इज द आउटलेट पाइप एंड हियर अ स्मॉल पंप इज देयर, ठीक है। सो बाय मीन्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, बाय मीन्स ऑफ पंपिंग द सब्सटेंसेस, द अनडाइजेस्टेड सब्सटेंसेस और द स्पेंट स्लरी और द स्लज, यहाँ पे इसको हम स्पेंट स्लरी भी कह सकते हैं कि स्लरी जो यूज हो चुकी है और जो यूज्ड, जब भी हम किसी चीज को ट्रीट करते हैं उसमें से बाय प्रोडक्ट्स को बाहर निकाल देते हैं तो जो सब्सटेंस बचता है उसको हम स्लज भी कहते हैं। जैसे वाटर ट्रीटमेंट में हमने स्लज पढ़ा था और सीवेज ट्रीटमेंट में हमने स्लज पढ़ा था कि पानी में हम पानी को तो डिस्चार्ज कर देते हैं और जो नीचे सॉलिड सब्सटेंस बचता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं स्लज, ठीक है। तो यहाँ से जो जितना भी स्पेंट स्लरी या जो स्लज है उसको क्या करते हैं, उसको पंप आउट कर देते हैं एक अनदर टैंक में विच इज द आउटलेट, ओके। एंड नाउ दिस स्लज कैन बी यूज्ड एज अ मैन्योर इन द फील्ड, ओके। इसको किस लिए, किस तरह से यूज कर सकते हैं, इसको हम एज अ मैन्योर यूज कर सकते हैं, ओके। और उसको डायरेक्टली हम फील्ड्स में अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि ये बना किससे है, ये बना है किससे, ये एनिमल डंग से बना है। तो आपको पता है कि एनिमल डंग की बहुत अच्छी खाद बनती है, मैन्योर बनता है, ठीक है। तो इसको हम डायरेक्टली कहाँ पे यूज कर सकते हैं, डायरेक्टली इन द फील्ड, ठीक है। सो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड बायोगैस प्लांट। अब एक और चीज, यहां से आगे का जो आपका लेसन है उसमें केवल आपको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स याद करने हैं, तो उसको मैं एक शीट पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म लिख के उसको स्कैन करके गूगल क्लासरूम में डाल दूंगी, क्योंकि इसके आगे का लेसन कुछ याद करने वाला नहीं है, मतलब उसमें कुछ समझने वाला नहीं है, बस याद करने वाला है। आपको माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स के नाम याद करने हैं, बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, ठीक है ना। तो नाम लिख के, उनके फंक्शंस लिख के मैं उसको आपको गूगल क्लासरूम में पोस्ट कर दूंगी, आप वहां से याद कर लेना, सो दैट वी कैन स्टार्ट द नेक्स्ट लेसन। तो मैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट लेसन स्टार्ट करने जा रही हूँ, जो कि है आप उसमें टाइम लगना है क्योंकि बहुत ज्यादा, और वो फिर अगेन आपका जेनेटिक्स से रिलेटेड कुछ लेसन है और हार्ड भी है, तो इसीलिए फ्रॉम द नेक्स्ट क्लास आई विल स्टार्ट बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस, ठीक है। और इसके पहले वाला जो याद करने वाला था तो आप ऐसे याद कर सकते हो, क्योंकि हमारे पास टाइम थोड़ा सा कम बचा है, इसीलिए ऐसा करूंगी। ओके, अगेन वही चीज जो बच्चे बाद में ज्वाइन किए हैं, एक मिनट रुको।